हॉलीवुड की मच अवेटेड फिल्म एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर 27 अप्रैल को रिलीज हो रही है। अब इस फिल्म से बाहुबली के भल्लाल देव यानी कि अभिनेता राणा दग्गुबाती भी जुड़ गए हैं। राणा दग्गुबाती ने इस फिल्म के तेलुगु संस्करण में थैनोस नामक किरदार को अपनी आवाज़ दी है। फिल्म को लेकर राणा ने कहा, मैं मार्वल कॉमिक्स पढ़ते हुए और मार्वल फिल्में देखते हुए बड़ा हुआ हूँ। ये देखना दिलचस्प है कि मार्वल ने किरदार और कहानियों को इस तरह गढ़ा है जिससे दुनिया भर के दर्शक जुड़ाव महसूस करते हैं। एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर एंथनी और जो रूसो द्वारा निर्देशित और केविन फीग द्वारा निर्मित है। फिल्म भारत में अंग्रेजी, हिंदी, तमिल और तेलुगु में रिलीज होगी। वहीं खबरों की माने तो इस बार मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स MCU में कई बड़े सुपर हीरोज़ की मौत हो जाएगी। कुछ दिनों पहले कैप्टन अमेरिका की भूमिका निभा रहे अभिनेता क्रिस एवंस ने अपने एक बयान में कहा था कि अब समय आ गया है, इससे पहले कि कोई आपको धक्का दे दे, आप ट्रेन से बाहर निकल जाए। एवांस वर्ष 2011 के बाद से कैप्टन अमेरिका की भूमिका निभाते हुए नजर आ रहे हैं। उस साल कैप्टन अमेरिका द फर्स्ट एवेंजर्स पहली बार रिलीज हुई थी। तो दोस्तों, क्या आप एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर देखने के लिए उत्साहित हैं? इस फिल्म के बारे में आपकी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और खबरों के लिए सब्सक्राइब करें बॉलीवुड जंक्शन।